अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारे साथ मौजूद हैं कामोगी से तल्लुक़ है इन भाई का। बहुत ही ज़बरदस्त टैलेंट है इनके पास। आज आपको इनके टैलेंट के साथ इंट्रोड्यूस कराते हैं और थोड़ी सी इनसे गपशप करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई जान, आपका क्या नाम है? चाहत अली। कौन सी क्लास में आप पढ़ते हो? 6 में। और क्या क्या कर सकते हैं आप? और बच्चे की आवाज निकाल सकता हूँ। इसके अलावा इसके अलावा कुत्ते की आवाज निकाल सकता हूँ। निकाल दे, कोई बात नहीं है। हम आपको कुछ भी नहीं कहेंगे। बेटा मौज कर दी, हाँ मौज कर दी, वाह बेटे वाह, अरे वाह शेर वो तुम। इसके अलावा तोते की आवाज निकाल सकता निकाले। इसके अलावा कोई बात हूँ। डोंकी की आवाज करूँ।